फ्रेंड्स, स्वागत है आपका द फ्यूजन ऑडियो चैनल पे। आज हम रिव्यू करने वाले हैं ये स्वीटन कंपनी की तरफ से आने वाले ये 18 इंच सबवूफर की। ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि इस सबवूफर को आज हम चेक करेंगे इस वाले बॉक्स के साथ में। क्योंकि बॉक्स के साथ में चेक करेंगे तब तो हमें इसका ओरिजिनल बेस हमें पता चलेगा और इसके पंच क्वालिटी हमें पता चलेंगे कि ये कैसा बेस प्रोड्यूस कर रहा है और ये कितना पावरफुल है। इससे हमें इस वाले बॉक्स के साथ में यूज़ करने पे ये हमें पढ़ लेते हैं इसके कुछ डिटेल्स को कि इस सबवूफर में हमें क्या कुछ देखने को मिलता है। तो भाई इसे बैक साइड में देखते हैं इसके। भाई इसके बिल्ड क्वालिटी तो बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही अच्छे बिल्ड क्वालिटी के साथ में ये आता है। और बात करें इसके स्पाइडर की तो स्पाइडर भी काफ़ी अच्छे क्वालिटी का मुझे दिख रहा है। तो सबसे पहले बात करें इसके ऊपर के कोन की तो ये रबड़ फोम के साथ में आता है। इसकी क्वालिटी तो बहुत ही अच्छी है, फ्रेंड्स देख सकते हैं आप। और इसे बैक करते हैं और इसके देखते हैं इसके डिटेल्स को। इसमें देख सकते हैं फ्रेंड्स इसके स्पाइडर भी बहुत ही अच्छे हैं और काफ़ी हेवी है ये। और मैग्नेट की थिकनेस चेक करें फ्रेंड्स, वो भी काफ़ी बढ़िया है। और बात करें इसकी वॉइस कॉइल की तो ये 1.5 इंची वॉइस कॉइल के साथ में आता है, ये देख सकते हैं। और बात करते हैं अब इसके पावर की तो ये 120 वॉट का है। तो फ्रेंड्स कनेक्शन मैंने पहले से कर रखा है ताकि बिना देरी के हम इसके साउंड चेक को जल्दी से कर पाएँ। इसके अंदर डालने से पहले हम प्ले कर देख लेते हैं कि इसकी वाइब्रेशन हमें कैसे देखने को मिलती है, क्योंकि ये पार्ट अगर अंदर चला गया तो फिर हम इसके ऊपर के पार्ट को देख पाएंगे। ये स्पाइडर वगैरह हमें नहीं दिखेगी कि ये कैसा परफॉर्म कर रहा है। तो पहले इसके विदाउट इनक्लोज़र हम इसे चेक कर लेते हैं। इसी सॉन्ग प्ले कर लेते हैं। वॉल्यूम इंक्रीज करते हैं। चेक करें फ्रेंड्स इसके वाइब्रेशन को। तो फ्रेंड्स आपने चेक किया इसके वाइब्रेशन को। अब हम इसे इस बॉक्स के अंदर में डालकर देखेंगे ये कैसा परफॉर्म करता है और चेक करेंगे इसके बेस क्वालिटी को। वॉल्यूम इंक्रीज करते हैं फ्रेंड्स। एयर पाइप मैंने अभी फिक्स नहीं किया है तो ये वाइब्रेट कर रहा है, देख सकते हैं आप। वॉल्यूम थोड़ा और इंक्रीज करते हैं।
हम सबवूफर के साथ में एक ट्विटर को कनेक्ट करेंगे, क्योंकि सबवूफर के साथ में जब तक एक ट्विटर कनेक्ट नहीं होगा तब तक हमें मिड, लो फ्रीक्वेंसी, हाई फ्रीक्वेंसी और मिड फ्रीक्वेंसी का पता नहीं चल पाएगा। तो अब ट्विटर को हम कनेक्ट करते हैं, फिर हम साउंड चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने ट्विटर को कनेक्ट कर लिया है इस सबवूफर के साथ। अभी मैंने फिक्स नहीं किया है, ये इस साइड से मैंने कनेक्ट किया है इसे, आप देख सकते हैं। और इसका ये मेन वायर है जो कि एम्पलीफायर को कनेक्ट कर रहा है। तो फ्रेंड्स, प्ले करते हैं अब एनसीएस म्यूज़िक को। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको साउंड टेस्ट, आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। और अगर आपकी साइड से कोई सजेशन हो तो वो भी आप कमेंट में हमें दे सकते हैं। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग।